ये है हमारा मेल पर्शियन कैट। मेल पर्शियन कैट पालें या फीमेल पर्शियन कैट पालें, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है माइंड के अंदर। आप मेल भी पाल सकते हैं, फीमेल भी पाल सकते हैं। दिक्कत आपको दोनों में होने वाली है, ऐसा नहीं है कि एक में दिक्कत होगी एक में नहीं होगी। बल्कि मेल पर्शियन कैट जो होता है वो भी हीट पे आएगा तो फीमेल की तलाश में घर से बाहर जा सकता है, भाग सकता है। और फीमेल होगी तो वो भी जो है हीट पे आएगी, वो मेल के चक्कर में जो है घर से भाग सकती है या बाहर जा सकती है।